हेलो फ्रेंड्स, तो क्या आपके भी इंस्टाग्राम पर जब भी आप कोई रील्स देखने जाते हैं और वहाँ पे कोई रील्स प्ले करते हैं तो वहाँ पे डबल साउंड हमें प्ले सुनाई दे रहा है, डबल साउंड यहाँ पे चल रहा है। तो आज मैं इस प्रॉब्लम का सलूशन आपको बताने वाला हूँ। तो आपको करना क्या है, मेरे हर एक स्टेप आपको फॉलो करना है और वीडियो अंत तक वॉच करना है। तो वीडियो यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है, इसका मेन सोल्यूशन है। तो यहाँ पे आपको कि आपका ऐप अपडेट मांग रहा है कि नहीं, तो यहाँ पे ऐप स्टोर या प्ले स्टोर पे जाके आपको सर्च कर देना। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आपका इंस्टाग्राम आ जाएगा, तो आपको अपडेट कर लेना। जैसे कि यहाँ पे मेरा अपडेट है पहले से, और ये प्रॉब्लम मैं अपनी फिक्स कर भी चुका हूँ, मेरे में भी आ रही थी। को अपडेट कर लेना, आपका अपडेट मांग रहा हो और यहाँ पे ज्वाइन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको वीटा ज्वाइन कर लेना। जी हाँ दोस्तों, इससे जो भी नए बग वग इसमें देखने को नहीं मिलते हैं तो ये ज्वाइन वाले पे क्लिक करके ज्वाइन आपको कर लेना है। करने के बाद यहाँ से बैक जाना है। जी हाँ दोस्तों, बैक जाने के बाद यहाँ पे अपने इंस्टाग्राम को टाइप रखना कुछ इस तरह। जैसे ही टाइप रखेंगे तो यहाँ पे दिखाई देगा ऐप इन्फो का ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, तो इसी वाले पे आपको क्लिक कर देना है। तो ये हमें ले जाएगा सेटिंग्स पे कुछ इस तरह। तो जाने के बाद यहाँ पे दिखाई देगा आपको स्टोरेज का ऑप्शन, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो नीचे आपको दिखाई देगा क्लियर डेटा का ऑप्शन, तो इस पे क्लिक करके एक बार अपने इंस्टाग्राम का आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना। और याद रहे आपको अपने पासवर्ड एंड फ़ोन नंबर याद होना चाहिए, तभी आपको क्लियर डेटा करना, वरना आपको नहीं करना। तो पहले आपको पता कर लेना है। तो जैसे कि सब कुछ पता है तो यहाँ पे क्लियर ऑल डेटा वाले पे क्लिक करके यहाँ पे ओके बटन पे टाइप कर देना है। इससे जो भी बग होंगे तो वो फिक्स हो जाएंगे। यहाँ से बैक चलते हैं। बैक जाने के बाद यहाँ पे दिखाई देगा फोर्स स्टॉप। जी हाँ दोस्तों, तो इस पे क्लिक करके एक बार अपने ऐप को फोर्स स्टॉप कर देना ओके बटन पे टाइप करके। टाइप करने के बाद यहाँ से बैक जाना। बैक जाने के बाद फिर अपना पासवर्ड एंड फ़ोन नंबर डालने के बाद लॉगिन कर लेना है। जैसे कि मेरा लॉगिन हो चुका है। फिर लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपको प्ले करना है कि आपकी प्रॉब्लम फिक्स हुई कि नहीं। जैसे कि यहाँ पे स्क्रॉल करना, तो ये आपको पता कर लेना कि आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो गई कि नहीं। अगर ना हुई तब आपको क्या करना है, तो यहाँ से अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक दूसरा अकाउंट बना लेना। जैसे कि मैं बनाया हुआ हूँ, तो सीधा आपको स्विच कर लेना दूसरे वाले अकाउंट पे, आपको कुछ इस तरह। फिर यहाँ से आपको कुछ रील प्ले करना है इस वाले अकाउंट से, जिससे ये प्रॉब्लम जो होंगी तो फिक्स हो जाएंगी। तो आपको प्ले कर लेना है इस वाले अकाउंट से। फिर प्ले करने के बाद जब आपकी रील खूब सारी प्ले हो जाए तो फिर से आपको अपने अकाउंट वाले पे क्लिक करना और यहाँ पे फिर से वही अकाउंट अपना स्विच कर लेना है। तो ये प्रॉब्लम आपकी 100% सॉल्व हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप हमें नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पे डेडिकेटेड इसका सलूशन आपको बताऊंगा। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ट्रिक्स जानने के लिए। धन्यवाद।